जानवरों के जम्भाई लेने के अजीब तरीके। ये पक्षी तो अपने आप को ही निगलने वाला है, क्योंकि ये अमेरिकन पेलिकन का जम्भाई लेने का तरीका है। और ये इतना भुक्कड़ होता है कि अपने मुंह के साइज से भी बड़ी चीजों को निगलने की कोशिश करता है। ये है हैमस्टर, और जम्भाई लेते समय इसकी किडनियां भी बाहर निकल जाती हैं। इट्स फनी, लेकिन भाई सबसे खतरनाक जम्भाई स्नेक लेता है, जिसका मुंह खुलने के बाद काफी डरावना दिखता है। चलिए अब देखते हैं ये फ्रॉग कैसे जम्भाई लेता है। इसकी जम्भाई तो एकदम नेक्स्ट लेवल होती है। और ये है अपने दोस्त गोरिल्ला की जम्भाई, और ये है जिराफ की जम्भाई। लेकिन जिराफ कभी जम्भाई नहीं ले सकता। लेकिन क्या किसी इंसान को ऐसे जम्भाई लेते हुए देखा है? कमेंट करके जरूर बताएं।